हर कोई जानना चाहता है कि वो केड़ा लीगल तरीका है जिदे तहत मैं कनेडा अपनी फैमिली दे नाल जा सकां। बड़े सारे लोगों के सवाल होंगे ने कि सानू कोई इस तरह का रास्ता दसो कि असी लीगल तरीके नाल सही तरीके नाल कनेडा जा सकीए। अज मैं थोनू दसण की कोशिश करूँगा कि तुसी किहड़े तीन तरीकों नाल थ्री वे टू मूव कनेडा के वो किहड़े तीन तरीके ने जिन्हां नाल तुसी तीन किहड़े तीन रस्ते ने जिन्हां नाल तुसी लीगली कनेडा मूव हो सकते हो। सत श्री अकाल, मैं इंद्रजीत सिंह, तुसी देख रहे हो टूरिस्टल इंडिया इंस्टाग्राम फेसबुक ते यूट्यूब चैनल। दोस्तों सब तो पहला थोनू बेनती हैगी है कि मेरी वीडियो नू वध तो वध शेयर करया करो, मेरी वीडियो नू लाइक करया करो, ते जिन्हें भी थोड़े व्हाट्सएप ग्रुप ने फेसबुक ते इंस्टा ते यूट्यूब ते तुसी शेयर करो। तुसी मेरी वीडियो नू बहुत प्यार दिंदे हो, बहुत धन्यवाद हैगा थोड़ा। पर मेरी जिहड़ी रिक्वेस्ट हैगी कि मैनू तुसी वध तो वध शेयर करो, मेरे चैनल नू वध तो वध सबसक्राइब करो, धन्यवाद। दोस्तों मेरी अज दी जिहड़ी वीडियो दा विशा हैगा कि तुसी किवें जिहड़ा हैगा कनेडा लीगली जा सकते हो। ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਕੀ ਹੈ ਕਿ ਤਿੰਨ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੇ ਰਸਤੇ ਚੁਣ ਕੇ ਤੁਸੀਂ ਕੈਨੇਡਾ ਜਾ ਸਕਦੇ ਹੋ। ਹਰ ਇੱਕ ਦੇ ਮਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇਹ ਜਾਣਨ ਦੀ ਜਿਹੜੀ ਹੈਗੀ ਆ ਉਹ ਚਾਹ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਕਿ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦਾ ਕੋਈ ਤਰੀਕਾ ਪਤਾ ਲੱਗੇ ਕਿ ਅਸੀਂ ਕੈਨੇਡਾ ਲੀਗਲੀ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ ਵਿਦ ਫੈਮਿਲੀ ਮੂਵ ਹੋ ਸਕਦੇ ਹੋਈਏ। ਦੋਸਤੋ ਜੇਕਰ ਤੁਸੀਂ ਗ੍ਰੈਜੂਏਸ਼ਨ ਕੀਤੀ ਹੈ, ਤੁਸੀਂ ਮਾਸਟਰ ਕੀਤੀ ਹੋਈ ਹੈ, ਤੁਸੀਂ ਆਈਲੈਟਸ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹੋ, ਤਾਂ ਤੁਸੀਂ ਵਿਦ ਫੈਮਿਲੀ ਕੈਨੇਡਾ ਜਾ ਸਕਦੇ ਹੋ, ਉਹ ਵੀ ਲੀਗਲੀ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ। ਤੁਹਾਨੂੰ ਕਿਸੇ ਏਜੰਟਸ ਦੇ ਕੋਲ ਧੱਕੇ ਖਾਣ ਦੀ ਜ਼ਰੂਰਤ ਨਹੀਂ ਹੈਗੀ, ਤੁਹਾਨੂੰ ਕੋਈ ਬਾਹਲੇ ਪੈਸੇ ਖਰਾਬ ਕਰਨ ਦੀ ਜ਼ਰੂਰਤ ਨਹੀਂ ਹੈਗੀ। ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਆਪਦੀ ਐਲੀਜੀਬਿਲਟੀ ਬਣਾ ਸਕਦੇ ਹੋ ਤਾਂ ਤੁਸੀਂ ਕੈਨੇਡਾ ਜਾ ਸਕਦੇ ਹੋ। ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਅੱਜ ਤਿੰਨ ਰਸਤੇ ਦੱਸੂਗਾ, ਥ੍ਰੀ ਵੇ, ਠੀਕ ਹੈ ਜੀ, ਤਿੰਨ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੇ ਤਰੀਕੇ ਦੱਸੂਗਾ ਜਿਹੜਿਆਂ ਨੂੰ ਅਪਣਾ ਕੇ ਤੁਸੀਂ ਕੈਨੇਡਾ ਲੀਗਲੀ ਮੂਵ ਹੋ ਸਕਦੇ ਹੋ, ਉਹ ਵੀ ਫੈਮਿਲੀ ਦੇ ਨਾਲ। ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾ ਤਰੀਕਾ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਡਾਇਰੈਕਟ ਐਕਸਪ੍ਰੈਸ ਐਂਟਰੀ। ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਜਿਹੜੀ ਡਾਇਰੈਕਟ ਐਕਸਪ੍ਰੈਸ ਐਂਟਰੀ ਦੀ ਜਿਹੜੀ ਐਲੀਜੀਬਿਲਟੀ ਹੈ, ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਤੁਹਾਡੀ ਜਿਹੜੀ ਏਜ ਹੈ ਉਹ 30 ਸਾਲ ਤੋਂ ਥੱਲੇ ਹੋਣੀ ਚਾਹੀਦੀ ਹੈ, ਤੁਹਾਡੀ ਜਿਹੜੀ ਮਾਸਟਰ ਕੀਤੀ ਹੋਈ ਹੋਣੀ ਚਾਹੀਦੀ ਹੈ, ਤੁਹਾਡਾ ਆਈਲਟ ਸਕੋਰ 7+ ਹੋਣਾ ਚਾਹੀਦਾ, ਜਿਹਨੂੰ ਆਪਾਂ 777-8 ਕਹਿ ਦਿੰਦੇ ਹਾਂ, ਅਤੇ ਤੁਹਾਡਾ ਜਿਹੜਾ ਹੈਗਾ ਐਕਸਪੀਰੀਅੰਸ 3 ਤੋਂ 5 ਸਾਲ ਦਾ। ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਇਹ ਐਲੀਜੀਬਿਲਟੀ ਰੱਖਦੇ ਹੋ ਤਾਂ ਤੁਸੀਂ ਡਾਇਰੈਕਟ ਐਕਸਪ੍ਰੈਸ ਐਂਟਰੀ ਦੇ ਤਹਿਤ ਕੈਨੇਡਾ ਸ਼ਿਫਟ ਹੋ ਸਕਦੇ ਹੋ। ਇਹਨੂੰ ਜਿਹੜਾ ਟਾਈਮ ਵੀ ਸਭ ਤੋਂ ਘੱਟ ਡਾਇਰੈਕਟ ਐਕਸਪ੍ਰੈਸ ਐਂਟਰੀ ਨੂੰ ਟਾਈਮ ਲੱਗਦਾ ਦੋਸਤੋ, ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਇਹ ਵਾਲੀ ਐਲੀਜੀਬਿਲਟੀ ਰੱਖਦੇ ਹੋ ਤਾਂ ਤੁਸੀਂ 6 ਤੋਂ 8 ਮਹੀਨਿਆਂ 'ਚ ਹੀ ਪਰਿਵਾਰ ਸਮੇਤ ਕੈਨੇਡਾ ਸ਼ਿਫਟ ਹੋ ਸਕਦੇ ਹੋ। ਇਹਦੇ ਵਾਸਤੇ ਜਿਹੜਾ ਤੁਹਾਡਾ CRS ਸਕੋਰ ਹੈ, ਇੱਕ ਸਕੋਰ ਹੁੰਦਾ ਜਿਹੜਾ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕੈਲਕੂਲੇਟ ਕਰਨਾ ਪੈਂਦਾ, ਤੁਹਾਡਾ ਅੱਜ ਦੇ ਟਾਈਮ ਦੇ ਮੁਤਾਬਕ 473, ਜੇ ਤੁਸੀਂ 473 ਤੁਹਾਡਾ ਸਕੋਰ ਬਣਦਾ ਹੈਗਾ ਤਾਂ ਤੁਸੀਂ ਲੀਗਲੀ ਡਾਇਰੈਕਟ ਐਕਸਪ੍ਰੈਸ ਐਂਟਰੀ ਤਹਿਤ ਫਾਸਟ ਤਰੀਕੇ ਦੇ ਨਾਲ 6 ਤੋਂ 8 ਮਹੀਨੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਪਰਿਵਾਰ ਸਮੇਤ ਕੈਨੇਡਾ ਸ਼ਿਫਟ ਹੋ ਸਕਦੇ ਹੋ। ਹਾਂ, ਜੇਕਰ ਤੁਹਾਡਾ ਸਕੋਰ ਥੋੜ੍ਹਾ ਘੱਟਦਾ ਹੈ, ਤੁਹਾਡਾ ਸਕੋਰ 425-30-35-45 ਬਣਦਾ, ਤਾਂ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਕੀ ਹੈ, ਅਸੀਂ 50 ਪੁਆਇੰਟ ਦੀ LMI ਲੈ ਕੇ ਵੀ ਆਪਦਾ ਸਕੋਰ ਨੂੰ ਬੂਸਟ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹਾਂ। ਆਪਾਂ 425 ਤੋਂ ਜੇ ਤੁਸੀਂ 50 ਪੁਆਇੰਟ ਦੀ LMI ਲੈ ਲਉਂਗੇ ਤਾਂ ਇਸ ਸਕੋਰ ਨੂੰ ਤੁਸੀਂ ਆਪਦੇ 473-475 ਕਰ ਲਉਂਗੇ ਤਾਂ ਫਿਰ ਵੀ ਤੁਸੀਂ ਜਿਹੜਾ ਡਾਇਰੈਕਟ ਐਕਸਪ੍ਰੈਸ ਐਂਟਰੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆਪਣੇ ਜਿਹੜੇ ਪੁਆਇੰਟ ਪੂਰੇ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹੋ, ਕਿਉਂਕਿ ਕਈ ਵਾਰੀ ਨਾ ਬੜੇ ਥੋੜ੍ਹੇ ਜਿਹੇ ਪੁਆਇੰਟਾਂ ਕਰਕੇ ਤੁਹਾਡੀ ਫਾਈਲ ਰੁਕੀ ਹੁੰਦੀ ਹੈ, ਤਾਂ ਤੁਸੀਂ 50 ਪੁਆਇੰਟ ਦੀ LMI ਲੈ ਕੇ ਆਪਦਾ ਜਿਹੜਾ ਸਕੋਰ ਨੂੰ ਬੂਸਟ ਕਰਕੇ ਡਾਇਰੈਕਟ ਐਕਸਪ੍ਰੈਸ ਐਂਟਰੀ ਲੈ ਸਕਦੇ ਹੋ। ਦੂਜਾ ਜਿਹੜਾ ਰਸਤਾ ਹੈਗਾ, ਜੇਕਰ ਤੁਸੀਂ BA ਕੀਤੀ ਹੋਈ ਹੈ, ਤੁਹਾਡਾ 3 ਤੋਂ 5 ਸਾਲ ਦਾ ਤਜਰਬਾ ਹੈਗਾ, ਤੁਹਾਡੇ ਆਈਲੈਂਡਸ ਦੇ ਵਿੱਚ 6 ਈਚ ਬੈਂਡ ਹੋਣੇ ਚਾਹੀਦੇ ਨੇ, ਅਤੇ ਇਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਤੁਹਾਡੀ ਜਿਹੜੀ ਏਜ ਅਪ ਟੂ 45 ਸਾਲ ਤੱਕ ਵੀ ਚੱਲ ਸਕਦੀ ਹੈ। ਤੁਸੀਂ PNP ਦੇ ਤਹਿਤ ਆਪਦੀ ਫਾਈਲ ਲਾ ਸਕਦੇ ਹੋ, PNP ਦੇ ਤਹਿਤ ਤੁਸੀਂ ਵਿਦ ਫੈਮਿਲੀ PR ਲੈ ਸਕਦੇ ਹੋ। ਸੋ ਇਹਦਾ ਜਿਹੜਾ ਟਾਈਮ ਫਰੇਮ ਹੈ ਉਹ 12 ਤੋਂ 18 ਮਹੀਨੇ ਦਾ ਹੁੰਦਾ ਹੈ। ਸੋ 12 ਤੋਂ 18 ਮਹੀਨੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਤੁਸੀਂ PNP ਦੇ ਤਹਿਤ ਆਪਦੀ ਫਾਈਲ ਲਾ ਕੇ ਤੁਸੀਂ ਕੈਨੇਡਾ ਮੂਵ ਹੋ ਸਕਦੇ ਹੋ। ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਵੀ ਪੁਆਇੰਟ ਹੁੰਦੇ ਨੇ, ਤੁਹਾਨੂੰ ਪੁਆਇੰਟ ਪੂਰੇ ਕਰਨੇ ਪੈਂਦੇ ਨੇ PNP ਦੇ ਵਿੱਚ। ਤੁਸੀਂ ਜਿਹੜੀ ਹੈਗੀ ਹੈ, ਜੇ ਤੁਹਾਡੇ ਪੁਆਇੰਟ ਘੱਟਦੇ ਨੇ ਤਾਂ ਤੁਸੀਂ PNP ਦੇ ਵਿੱਚ ਵੀ LMI ਦੀ ਸਪੋਰਟ ਦੇ ਨਾਲ ਆਪਣੇ ਜਿਹੜੇ ਪੁਆਇੰਟ ਨੂੰ ਬੂਸਟ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹੋ। ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਤੁਹਾਨੂੰ 200 ਪੁਆਇੰਟ ਜਾਂ 600 ਪੁਆਇੰਟ ਦੀ LMI ਮਿਲ ਸਕਦੀ ਹੈ। ਜੇਕਰ ਤੁਹਾਡੇ ਪੁਆਇੰਟ ਨੇੜੇ ਤੇੜੇ ਕਿਤੇ ਖੜ ਪੂਰੇ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦੇ ਤਾਂ 600 ਪੁਆਇੰਟ ਦੀ LMI ਲੈ ਕੇ ਤੁਸੀਂ PNP ਦੇ ਤਹਿਤ ਆਪਣੀ ਜਿਹੜੀ ਫਾਈਲ ਲਾ ਸਕਦੇ ਹੋ। ਤੀਜਾ ਹੈਗਾ ਦੋਸਤੋ,
वर्क परमिट, वर्क परमिट के भी हाँ पी एन बी जोड़ा है 12 to 18 महीने का समा लगता है। तीजा जो रस्ता है वर्क परमिट, वर्क परमिट तुम्हें बी ए की होनी चाहिए हैगी है, थोड़ा 3 साल का एक्सपीरियंस हो, उम्र थोड़ी 45 साल तक हो, तो ये भी थोड़ू एलम आई की जरूरत पैंती है। तो सब तो घट जो समा है वह वर्क परमिट लगता, वर्क परमिट के 3 to 5 महीने के ही परिवार समेत जोड़ा है वह मूव कर सकते हो। जी ये वास्ते एलिजिबिलिटी है, तुम्हें बी ए की होनी चाहिए, ग्रैजुएशन की हो, 3 to 5 साल का तजर्बा हो, आईलैट स्कोर 5.5 बैंड भी है, तुम 5.5 बैंड भी वक् वक् कैटागरी के तहत जो वर्क परमिट की फाइल ला सकते हो, तो एज 45 साल तक, और वर्क परमिट के भी आपकी परिवार समेत फैमिली समेत जोड़ा है कनेडा शिफ्ट हो सकते हो। ये भी थोड़ा एलम आई की जरूरत पैंती है। बी कैटागरी के जो तुम लाओगे फाइल तो क्योंकि ये कैटागरीज होंगे ने वर्क परमिट दियाँ, सी कैटागरी के कल्ले जा सकते हो, विद फैमिली नहीं जा सकते। सी कैटागरी के किड़े-किड़े जिहड़े मेजर ने, जिमें थोड़ा फार्म वर्कर हो गया, कंस्ट्रक्शन वर्कर हो गया, एनीमल पैट वर्कर, पैट ग्रूमर, इस तरह की बहुत कैटागरी जी सी कैटागरी के आदि ने, ये कल्ले जा सकते हो, फैमिली नाल नहीं जा सकोगे, तो इस कैटागरी के पी आर भी नहीं ले सकते। बाकी की जी कैटागरी ने वो ए बी दे विच तुसी आपदी जो फाइल लाओगे तो विद परिवार समेत कनेडा शिफ्ट हो सकते हो, तो उत्थे जाके 1 साल के एक्सपीरियंस के नाल तुसी आपदी पी आर ले सकते हो। वर्क परमिट के तहत भी तुसी कनेडा अपने परिवार समेत जोड़ा है वो शिफ्ट हो सकते हो। हुण इहदे विच जिहड़ी मैं 3 दियां 3 तुहानूं रस्ते जिहड़े दसे ने, इन्हां तिन्नां दे विच एलम आई जिहड़ी वो मेन रोल अदा करती है। सो एलम आई जिहड़ी, एलम आई तो बिना थोड़ा गुजारा नहीं हैगा। जेकर थोड़े पॉइंट बनते ने डायरेक्ट एक्स प्रेजेंटेटिव, तुसीं विदाउट एलम आई तो ला सकते हो, पर ज़्यादातर लोगों जिहड़े पॉइंट वो नेड़े तेड़े जाके खड़ जाते हैं, पॉइंट पूरे नहीं होंगे। सो पॉइंट बूस्ट करने वास्ते तुहानूं एलम आई की सपोर्ट लैनी पैंदी है। हुण आपां एलम आई है एलम आई किवें प्राप्त कर सकते हैं, दोस्तों जी एलम आई है या तो तुसी कोई एवें दा यूनीक काम करते हो कि किसी इंपलायर नूं वाकई थोड़ी जरूरत होवे, वो थोनों फ्री ऑफ कॉस्ट भी जी हैगी है वो ऑफर कर दिंदा हैगा। बहुत सारिया साइट्स ने, ठीक है, जिवें कनेडा जॉब बैंक .com होगी, इस तो इलावा indeed.com है, होर बहुत सारिया साइटा थोनों मिल जाएगियां जिथे थोनों तुसी जाके थोनों मेहनत करनी पैंदी है, बहुत मेहनत करनी पैंदी है। तुसी कोई आपदी आपके वर्क के मुताबिक, आपकी क्वालिफिकेशन के मुताबिक इंपलायर लभ सकते हो, क्योंकि जी थोड़ी एलम आई है ताही इशू होंगी है। जेकर थोनू थोड़ी क्वालिफिकेशन, थोड़े वर्क एक्सपीरियंस के मुताबिक कोई इंपलायर हो मुताबिक थोनू काम मिलता हो, एलम आई जी मिलती हैगी है। सो एलम आई जी, एलम आई होंगी की है, लेबर इंपैक्ट असैसमेंट, लेबर मार्केट इंपैक्ट असैसमेंट, जॉब ऑफर, कोई भी जड़ा कंपनी हैगी है, कोई इंपलायर थोड़ा जॉब ऑफर करता, उन्होंने फिर एलम आई के कन्वर्ट करके थोड़ा नाम पै के थोड़ी फाइल के नाल एक डाकूमेंट लगता, जिन्होंने आप एलम आई कहने हैं। जेकर तुम कोई यूनीक काम करते हो, लाइक तुम कोई सॉफ्टवेयर इंजीनियर हो, ठीक है जी, तुम कोई होर काम करते हो, किसी इंपलायर वाकई थोड़ी जरूरत है, तो थोड़ू जी एलम आई फ्री ऑफ कॉस्ट भी मिल जाती है। दूजा है थोड़ा कोई रिश्तेदार उठे है, थोड़ा कोई यार दोस्त है, कोई थोड़ा सज्जन मित्र थोड़ा जानने वाला, थोड़ा भैन भरा है, वो कोई अपनी कंपनी है, वो थोड़ा एलम आई की कॉस्ट से भी वो प्रोवाइड कर सकता। यदि जी एक्सल कॉस्ट है वह 4 to 5-6 हज़ार की कॉस्ट जी एक्चुअल कॉस्ट होंगी है, ये थोड़ा प्रोवाइड करा सकता। अदरवाइज जो मार्केट का रेट चलता है थोड़ा उस रेट से जी एलम आई परचेज करनी पैंती है। कोई इंपलायर किसी रेट से थोड़ा सेल करता है, कोई एडवोकेट किसी रेट से सेल करता, इसका जो रेट वो किन्ना भी हो सकता है। सो ये 3 रस्ते हैं दोस्तों, 3 रस्तों के तहत तुसी लीगली तरीके नाल पूरे परिवार समेत तुसी जा सकते हो। मैं एक बार फिर रिपीट करदा, कि 3 रस्ते ने, डायरैक्ट एक्सप्रेस एंट्री, PNP या वर्क परमिट, 3 जी एलम आई की जरूरत पै सकती है। सो मैं उम्मीद करदा कि थोनों जी मेरी अज की वीडियो बहुत वधिया लगी होगी। मेरा प्रगिला है थोड़े ना कि तुम जो लाइक बहुत घट देने, वीडियो देखते जरूर हो, तुम वीडियो मेरी जरूर देखते हो, पर मैं लाइक बहुत घट मिलता है, तो सबसक्राइबर भी जरूर करया करो ताकि मेरा हौसला वधे, मैं इस तरह दिया इनफॉर्मेटिव होर वीडियो थोनों दे सकां। सो इन्ना कुछ कहता हुआ मैं जी अपनी वीडियो इतने ही समाप्त कर रहा, इस उम्मीद ना थोनों मेरी जी वीडियो वधिया लगी होगी, तो अगली तुम मेरी वीडियो की उड़ीक करोगे,
होर वधेरे जानकारी दे लई मेरा यूट्यूब चैनल सबसक्राइब करो, बैल का बटन दबाओ ताकि आने वाली हरेक वीडियो सब तो पहला थोनू मिल सके। मैनू इंस्टाग्राम ते फॉलो करो, मैनू फेसबुक ते लाइक करो, मेरी वीडियो नू शेयर करो, व्हाट्सएप ग्रुप दे विच शेयर करो, अपने पेज ते शेयर करो और इंस्टा ते शेयर करो, यूट्यूब ते शेयर करो। वधेरे जानकारी लई तुसी थल्ले दिखे नंबरां ते कॉल करके मेरे नाल अपॉइंटमेंट बना सकते हो, मैनू कॉल करके कोई भी अपने सवाल का जवाब ले सकते हो। सो बहुत बहुत धन्यवाद, शुक्रिया, सत श्री अकाल।